இனி விரிவான செய்திகள். நாட்டின் கலை கலாச்சாரம் பண்பாடு ஆகியவற்றை எதிரொலிக்கும் வகையில் பொம்மைகளை தயாரிக்க வேண்டும் என்று பிரதமர் நரேந்திர மோடி கேட்டுக் கொண்டுள்ளார். சர்வதேச பொம்மை சந்தையில் இந்தியா முக்கிய இடம்பெறும் வகையில் நமது நாட்டிலிருந்து அதிக அளவில் பொம்மைகள் ஏற்றுமதி செய்யும் நிலையை உருவாக்க வேண்டும் என்று பிரதமர் நரேந்திர மோடி கேட்டுக் கொண்டுள்ளார். பொம்மைகள் மற்றும் விளையாட்டு சாதனங்களில் புதிய சிந்தனைகளை உருவாக்கும் டாய்கத்தான் போட்டியில் கலந்து கொண்டவர்களுடன் இன்று காணொலி காட்சி வாயிலாக கலந்துரையாடிய போது இதனை அவர் தெரிவித்தார். நாட்டில் விளையாட்டு பொம்மை சந்தை 1.5 பில்லியன் அமெரிக்க டாலர்களாக உள்ள நிலையில் பெரும்பாலும் இறக்குமதியை சார்ந்தே உள்ள நிலையில் மாற்றத்தை ஏற்படுத்த வேண்டும் என்றார். வெளிநாட்டிலிருந்து இந்தியாவிற்கு வரும் பொம்மைகள் நமது நாட்டின் பாரம்பரியம் நாகரீகம் மற்றும் மாண்புகளை பிரதிபலிக்கும் வகையில் இல்லை என்றும் அவர் குறிப்பிட்டார். உலகில் இந்தியா செழுமையான கலாச்சாரம் நாகரீகம் ஆகியவற்றிற்கு பெயர் போனது என்றும் அதற்கேற்ப உள்நாட்டில் பொம்மை தயாரிப்பு இருக்க வேண்டும் என்றும் மத்திய அரசின் சுயசார்பு பொருளாதார திட்டம் இத்தகைய முயற்சிகளுக்கு ஆதரவு அளிக்கும் என்றும் பிரதமர் உறுதியளித்தார். புதிய எண்ணங்கள் உருவாக்கவும் புதிதாக தொடங்கப்படும் நிறுவனங்களுக்கு ஊக்கம் அளிக்கவும் பாரம்பரிய பொம்மை தயாரிப்பாளர்களிடம் புதிய தொழில்நுட்பங்களை அறிமுகப்படுத்தவும் அவர்கள் உற்பத்தி செய்யும் பொம்மைகளுக்கு புதிய சந்தை வாய்ப்பை உருவாக்கி தருவதும் அவசியம் என்றும் பிரதமர் மோடி கூறினார். பின்னர் டாய்கத்தான் 2021 போட்டியில் பங்கேற்றவர்களுடன் பிரதமர் நரேந்திர மோடி கலந்துரையாடினார். நிகழ்ச்சியில் சென்னை கேசிஜி தொழில்நுட்ப கல்லூரியைச் சேர்ந்த பங்கேற்பாளர்களுடன் கலந்துரையாடிய பிரதமர் இந்த புதிய முயற்சிக்கு பாராட்டு தெரிவித்தார். ये जो आपकी गेम है वो सिर्फ अंग्रेजी में है या मल्टीलिंगुअल है और यूएन की जो लैंग्वेजेज हैं ताकि दुनिया में पहुंचे इसके लिए भी कुछ किया है क्या? अभी फिलहाल ये इंग्लिश में ही है लेकिन इसको ट्रांसलेट करने का प्रोसेस वी आर स्टिल इन द प्रोसेस ऑफ ट्रांसलेटिंग इट इनटू अदर लैंग्वेजेस एंड इट इज वेरी सेल्फ सफिशियंट अभी क्योंकि बहुत सारे विजुअल इंटरैक्शन हैं इसमें जिसकी वजह से लैंग्वेज की नेसेसिटी उतनी फील नहीं होगी. विजुअलाइजेशन को देख के ही आप प्रैक्टिस कर सकते हैं बट वी आर स्टिल इन द प्रोसेस ऑफ मेकिंग इट इनटू अदर ट्रांसलेशन एंड वी बिलीव इट इज गोइंग टू बी इजी टू डू दैट. अच्छा, जो दिव्यांगजन है उनको कॉमेंट्री के द्वारा या कोई और तरीके जोड़ करके हम उसमें कुछ डेवलप कर सकते हैं या कुछ किया है आप लोगों ने? हाँ, वी हैव वॉइस ओवर्स इसमें जो स्पीच टू टेक्स्ट कन्वर्ट सॉरी टेक्स्ट टू स्पीच कन्वर्ट करता है तो अगर कोई पढ़ नहीं सकता या देख नहीं सकता तो वो आराम से सुन के योगासन कर सकता है. चलिए, आज योग का चलन इतना अधिक बढ़ गया है ये हमने अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के दौरान देखा है. अब गेमिंग के जरिए जो आपका ये नया प्रयास है ये योग के प्रचार प्रसार को भी बढ़ावा देगा और युवाओं को एंटरटेनमेंट के साथ साथ फिटनेस के लिए भी प्रेरित करेगा. आपने अपने गेम में ट्रेडिशन और टेक्नोलॉजी उन दोनों का जो मिलन किया है इससे हम और बेहतर ढंग से योग का लाभ दुनिया तक पहुंचा सकते हैं. ट्रेडिशन और टेक्नोलॉजी आत्मनिर्भर भारत की बहुत बड़ी ताकत है. मैं आपकी पूरी टीम को सभी नौजवान साथियों को इस शानदार प्रयोग के लिए मैं बहुत बहुत बधाई देता हूं और मैं चाहूंगा कि आप ऐसे नए नए इनोवेशन करते रहें और बार बार नई चीजें लेकर के आप देश और दुनिया के सामने आइए. मेरी बहुत शुभकामनाएं आपको. थैंक यू, थैंक यू, धन्यवाद. டாய்கத்தான் போட்டியில் கலந்து கொண்ட சேலத்தைச் சேர்ந்த தனியார் பாலிடெக்னிக் கல்லூரி மாணவர் ஆத்திக் முகமது உடன் பிரதமர் கலந்துரையாடிய போது அவருடைய படைப்பை பாராட்டியதோடு சில ஆலோசனைகளையும் வழங்கினார். பிரதமருடன் கலந்துரையாடியது பெருமைக்குரியதாக கருதுவதாக மாணவர் ஆத்திக் முகமது தெரிவித்தார். அகர் ஏ இண்டிவிஜுவல் கே லியே காம் ஆயேகா या एक से अधिक लोग भी इसमें शरीक हो सकते हैं जगह में पार्ट ऑफ इस प्रयास किया और जो चेंज चाहते थे बॉडी में वो उनको चेंज मिला. 30 दिन, 60 दिन, 90 दिन अगर आपने उनको
ट्रैक किया हो, ऐसी कोई व्यवस्था बनाई? जी हाँ, क्राइसिस आई हैव किया। I'm Hardik Mahmud, the team leader of Heritage Race, currently pursuing my final year of Diploma Civil Engineering at Jayaraja Polytechnic College, Tamil Nadu. I would like to demonstrate my innovative model of innovative. कहता हूँ, आपने साइकिलिंग और वर्चुअल हेरिटेज साइट से एक साथ लाकर ये गेम बनाया है, बड़ा इंटरेस्टिंग है। थैंक यू वेरी मच। मैं देख रहा हूँ कि ये फिटनेस, टूरिज्म और एंटरटेनमेंट, एक प्रकार से ये तीनों का संगम है। ये कैसे काम करेगा और ये आइडिया आपको कब और कैसे आया? क्योंकि ये बड़ा इंटरेस्टिंग आपने बनाया है और आजकल दुनिया में टूरिज्म एक बहुत बड़ा क्षेत्र बन चुका है। अगर संभव हो तो आप अपने इस गेम को ट्रेडमिल के साथ कैसे जोड़ सकते हैं, स्मार्ट वॉच के साथ कैसे जोड़ सकते हैं, लोगों की स्पीड के हिसाब से वीआर एक्सपीरियंस बदल जाए तो उनकी घर बैठे एक्सरसाइज और साइट सीइंग दोनों ही हो जाएगा। मैं समझता हूं कि आप इसमें बहुत नई नई चीजें जोड़ सकते हैं और मेरा आपको बहुत बहुत मेरी तरफ से बधाई भी है और शुभकामनाएं। धन्यवाद। थैंक यू वेरी मच सर।